गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज मैं आई हूँ महानदी और आज है मकर संक्रांति। आज के दिन ही सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं और उनका उत्तरायण होता है। और सुबह सुबह गंगा स्नान करना और सूर्य की पूजा करना शुभ माना जाता है, लेकिन कोहरे के कारण कुछ दिख नहीं रहा है। सूर्य जी भी उग गए हैं, लेकिन कोहरे के कारण कुछ दिख नहीं रहा है। आप देख सकते हैं।